एक छोटा सा कबूतर शहर के एक कोने में रहता था। एक दिन उसकी मुलाकात एक बंदर से हुई जो जंगल से भटक कर आया था। पहले दोनों एक दूसरे से डरते थे, लेकिन धीरे धीरे उनकी दोस्ती हो गई। कबूतर ने बंदर को उड़ने की कोशिश करना सिखाया और बंदर ने उसे पेड़ों पर चढ़ने के तरीके बताए। एक दिन तेज तूफान आया, तब बंदर ने कबूतर को बचाया और कबूतर ने उसे सुरक्षित जगह तक पहुंचाया। दोनों ने समझा कि सच्ची दोस्ती भरोसे और मदद से बनती है। तब से वे हमेशा साथ रहने लगे।